मौसम सरमा की तब्दीली की वजह से मुख्तलिफ़ किस्म के बैक्टीरिया हवा में, बारिश में, गर्द-ओ-गुबार में आते हैं, उसकी वजह से आपको शदीद खाँसी, नज़ला, ज़ुकाम और आपका गला ख़राब हो जाता है। इसकी मुख्तलिफ़ और भी वजूहात हो सकती हैं। अगर आप खाँसी, नज़ला, ज़ुकाम से परेशान हैं, दालचीनी, सौंफ, अजवाइन इसका कहवा बनाकर इस्तेमाल करें और आधा चम्मच शहद डालकर इस्तेमाल करें। मुख्तलिफ़ किस्म की जो अच्छी-अच्छी मेडिसिन है वो भी मार्केट में दस्तयाब होती हैं, लेकिन आपको ऐसी अच्छी मेडिसिन बताता हूँ होम्योपैथिक की, जो कि आपके लिए बहुत ज़बरदस्त है। आप किसी भी होमियो स्टोर से खाँसी का सिरप ले लें और आप उनसे कहें कि आपको ब्रीटा कार्ब, कोस्टिकम और बेलाडोना के जो ड्रॉप्स हैं 20-20 उस खाँसी के सिरप में डाल दें। वो सुबह-शाम आप 2 चम्मच इस्तेमाल करें और आपकी शदीद खाँसी, गला ख़राब, इन्फेक्शन या नज़ला ज़ुकाम है वो आपका ख़त्म हो जाएगा।